अस्सलाम वालेकुम। जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं आपका बहुत शुक्रिया। अमूमन हमारे बालों के साथ जो मसाइल होते हैं वो ये हैं कि बालों में खुश्की हो जाती है, कंघी करें तो खुश्की झड़ती है बाकायदा कपड़ों पे, या कंघी करते हुए बाल बहुत ज़्यादा टूटने लगते हैं, बाल बहुत रूखे बेजान हो जाते हैं और सबसे बड़ा मसला कि बाल बढ़ते नहीं, बाल लंबे नहीं हो रहे। तो इन सब मसलों के लिए तो एक बड़ा ही आसान और सस्ता हल है। 4 से 5 खाने के चम्मच दही ले लें, इसको फेंट लें थोड़ा सा पानी डाल के। फेंटने के बाद इसको छान लें किसी दूसरे बर्तन में। छानना इसलिए है कि इसके अंदर कोई गुठली मक्खन की या दही की रह ना जाए। अब इसके अंदर 1 से 1.5 गिलास पानी मज़ीद शामिल करना है और इसकी लस्सी बना लेनी है। अब इसको इस्तेमाल इस तरह से करना है कि जब आपने शावर ले लिया है, आप अपने बालों को शैम्पू कर चुके हैं, तो बिल्कुल लास्ट में आपने ये लस्सी अपने सर में डालनी है और उंगलियों से हल्का हल्का सर को मसाज करना है 1 आध मिनट के लिए। और फिर से सादे पानी के साथ बालों को आपने रिंस कर लेना है, यानी कि 3-4 मग्गे आपने साफ़ पानी के सर में डाल के और सर को साफ़ कर लेना है। अच्छा, हम ये भी कर सकते हैं कि जब कभी हमारे घर में मक्खन बने और जो लस्सी उतरे तो उसको कभी भी ज़ाया ना करें, उसको आइस क्यूब ट्रे में डाल के फ्रीज़ कर लें और जब फ्रीज़ हो जाएं क्यूब्स तो उनको एक लिफाफे में डाल लें। जब कभी नहाना हो तो इनको यूज़ कर लें, 4-5 क्यूब्स निकालें, एक बर्तन में डालें और उसके अंदर 1 गिलास पानी शामिल करके उसको लस्सी बना लें उसकी। अच्छा, इस लस्सी को आप 1 दिन छोड़ के 1 दिन इस्तेमाल कर सकते हैं अपने बालों के लिए। जिनके बाल ऑयली हैं वो इसको यूज़ ना करें, अगर यूज़ करना हो तो उसका अलग मेथड है कि उसमें फिर अंडे की सफ़ेदी शामिल की जाती है। इसके इस्तेमाल में एहतियात सिर्फ ये करनी है कि दही या लस्सी पुरानी नहीं होनी चाहिए, उसमें से स्मेल ना आ रही हो, वरना बालों से भी स्मेल आने लगती। इस तरह से जब लस्सी या दही हम अपने बालों के लिए इस्तेमाल करते हैं तो इससे बेस्ट कंडीशनर हमारे बालों के लिए है ही नहीं। 4 से 5 दफ़ा के मुसलसल इस्तेमाल के बाद ही आपको एक ह्यूज चेंज नज़र आएगा। सबसे पहले तो बालों में जान आएगी, बाल सिल्की हो जाएंगे, बालों का कलर बहुत अच्छा हो जाता है जब हम कभी दही या लस्सी का इस्तेमाल अपने बालों में करते हैं। और बाल अगर पतले हैं तो आहिस्ता आहिस्ता उनमें जान आने लगती है, बाल घने हो जाते हैं। और ये तो हम सब लोग बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि हमारी नानी दादियाँ यही चीज़ इस्तेमाल करती हैं। लस्सी या दही बच्चों के बालों पे भी इस्तेमाल की जा सकती है। आपने एक दफ़ा ट्राई ज़रूर करना है, आपको बहुत जल्दी और बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।